अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज मैं पहली बार अपनी खुद की आवाज़ में वीडियो बना रही हूँ। सच कहूँ तो बहुत डर लग रहा था। दिल में ये ख्याल आता था कि लोग क्या कहेंगे, लेकिन फिर मैंने सोचा अगर हम अपने सपने के लिए खुद ही कॉन्फिडेंट नहीं होंगे तो कौन होगा। लोगों का काम है कहना, लेकिन मेरा काम है आगे बढ़ना। मेरे चैनल पर आपको कुकिंग और डेली लाइव व्लॉगिंग वीडियोस देखने को मिलेंगे। आप सबका सपोर्ट मिलेगा तो मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आऊँगी इंशाल्लाह। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़।